स्वीटीज़ किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सेवई की खीर। सेवई की खीर खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो इसके लिए देखिए हमें किस किस सामान की ज़रूरत पड़ेगी। 1.5 लीटर हमने दूध लिया है। 1 टीस्पून हमने चिरौंजी ली है। 1 कप हमने सेवई ली है। 8-10 हमने काजू लिए हैं, 8-10 ही बादाम लिए, थोड़ी सी हमने किशमिश ली है। 1 टीस्पून हमने घी लिया है और ये 150 ग्राम हमने चीनी ली है। अब सबसे पहले हम सेवई को रोस्ट करेंगे, तो इसके लिए हम एक पैन लेंगे और उसमें ये घी डाल देंगे। गैस का फ्लेम ऑन करते हैं और दूसरे गैस पे हम दूध को बॉईल होने के लिए रख देते हैं। देखिए जब तक हमारा दूध बॉईल होगा तब तक हम अपनी सेवइयों को रोस्ट कर लेंगे। ये डाल देते हैं, इसमें हम सेवई डाल देंगे और इनको गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। या चिरौंजी थी हमने उसको भी रोस्ट कर लिया है और जो थी हमारी सेवई थी वो भी गोल्डन ब्राउन होने लग गई है, जैसा कि आपको दिख रहा है। हम ये वाला तो गैस बंद कर देंगे। हमारे दूध में उबाल आना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसमें जो हमारी रोस्ट की हुई सेवई है वो डाल देंगे। इसको हम एक बार चला देंगे ताकि हमारी जो सेवई है वो नीचे ना बैठे। और इसमें से थोड़ा सा दूध लेके पैन में डाल लेते हैं ताकि जो सेवइयाँ बच्चे वो भी निकल आए। अब हम इसमें जो हमारे पास ड्राई फ्रूट्स थे तब तक हमारे दूध में उबाल आया, हमने देखिए काट लिए। अब हम ये भी डाल देंगे और चीनी भी डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब आप इस खीर को 10 मिनट तक पकाएंगे। तब तक हमारी खीर आधी हो चुकी होगी। हमारी खीर अच्छे से पक चुकी है। हम खीर की कंसिस्टेंसी इस प्रकार की है। अगर आपको ये पतली लगेगी तो अभी ये ठंडी होने के बाद भी ये गाढ़ी हो जाएगी। हमारी खीर बनके तैयार है। अब इसको हम कूलिंग स्टैंड पे उतार लेते हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। किचन टॉवल की मदद से हमने कूलिंग स्टैंड पे उतार दी। खीर को अब हम एक सर्विंग बाउल में डाल लेते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और इसको शेयर कीजिए। धन्यवाद।